तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल में आपको बेल आइकन दिखेगा, आप उसे प्रेस कर दीजिए। तो जब जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का रिले टेस्टिंग वीडियो के पार्ट 4 में स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको आज 7 पिन सेकंड कैटेगरी रिले का टेस्टिंग बताऊंगा। बट उससे पहले अगर आपने अभी तक पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिस पे मैंने पार्ट 1 में बताया था कि रिले क्या होता है, कैसे वर्क करता है। पार्ट 2 में मैंने बताया था 3 पिन और 4 पिन रिले का टेस्टिंग बताया था, और पार्ट 3 में मैंने 5 पिन और 7 पिन रिले का टेस्टिंग बताया था। और इस वाले वीडियो में पार्ट 4 में मैं आपको सेकंड कैटेगरी 7 पिन रिले का टेस्टिंग बताने वाला हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये वाला रिले में आप देख सकते हैं 7 पिन है, कुछ भी मार्किंग नहीं है। आप नहीं पता कर सकते हैं कि कौन सा 85 और कौन सा 86 है। तो इसके लिए मैं आपको एक सर्किट दिखाता हूँ, आपको ईजिली समझ में आएगा। जैसा कि देख सकते हैं, पार्ट 1 वाले वीडियो में मैंने दिखाया था कि बस यहाँ पे 2 ही टर्मिनल रहते हैं इस सोलेनॉइड को एक्टिव करने के लिए। बट ये वाला जो आपका रिले है, इसमें 3 टर्मिनल रहता है सोलेनॉइड को एक्टिव करने के लिए, और किसी किसी में 4 टर्मिनल रहता है सोलेनॉइड को एक्टिव करने के लिए। मतलब आपको 3 टर्मिनल में 12 वोल्ट का सप्लाई देना पड़ेगा, या फिर आपको 4 टर्मिनल में 12 वोल्ट का सप्लाई देना पड़ेगा। और ये वाला आप देख सकते हैं, ये जो रिले है ये आपका वाइपर कंट्रोलर रिले है। देखिए, ये आपका वाइपर कंट्रोलर रिले है। इस पर क्या होता है, हमेशा ये दो तो 85 और 86 है, बट आप इसको मल्टीमीटर से टेस्ट नहीं कर सकते हैं। जैसा मैंने पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 में बताया था कि मल्टीमीटर से टेस्ट हो जाता है। बट जो जो रिले आपका मल्टीमीटर से टेस्ट नहीं होगा, उसको आप बैटरी से भी टेस्ट नहीं कर सकते हैं, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो अगर आपको कोई बोलता है कि ये जो रिले है, मतलब ऐसे वाले रिले को आप बैटरी से टेस्ट कर ले, तो आपको कभी नहीं करना है, नहीं तो ये रिले ख़राब हो जाएंगे। अंदर में आपका डायोड्स होते हैं जिनका रेटिंग काफ़ी कम होता है, तो अगर करंट ज़रा से भी ऊपर नीचे होगा तो ये रिलेस ख़राब हो जाएंगे। तो आपको इन रिलेस को टेस्ट कैसे करना है, तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि किन रिलेस को आप मल्टीमीटर से टेस्ट नहीं कर सकते हैं और 12 वोल्ट वाले से टेस्ट नहीं कर सकते। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये आपका वाइपर वाला है और आपका ये फॉग लैंप वाला है। तो क्या होता है, फॉग लैंप को हम कब ऑन करते हैं, जब हम हेडलाइट ऑन किए हैं उसके बाद हम फॉग लैंप जलाएंगे तभी जलेगा। मतलब ये इसको 3 सिग्नल इसको 4 सिग्नल मिलेगा कि पहला 85 86 और ये दोनों पिन को हम चारों में सप्लाई देंगे तभी ये एक्टिव होगा। और इसमें करंट की रेटिंग अलग अलग होती है, मतलब वोल्टेज की रेटिंग अलग अलग होती है तभी ये एक्टिव होगा। आप इसमें अगर ज़रा सा भी ऊपर नीचे अगर वोल्टेज होगा तो कैपेसिटर सही से वर्क नहीं करेगा और ये रिले वर्क नहीं करेगा। तो आपको ये वाला हो गया, आपका फॉग लैंप वाला हो गया, वाइपर वाला हो गया, आपका हेडलाइट वाला हो गया, आपका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वाला हो गया। फिर आपका एक और होता है नीचे में इस टाइप का एक छोटा रिले होता है, जो कि आपका लिखा रहता है, आप फ्यूज़ बॉक्स में देखेंगे उस पर लिखा रहेगा आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का रिले होगा वो वाला। उसको भी आपको मल्टीमीटर से वो तो चेक नहीं होगा, ये सारे जितने मैंने बताया ये सब मल्टीमीटर से चेक नहीं होंगे। और बैटरी से भी आपको चेक नहीं करना है। जैसा मैंने आपको बताया था कि आप 12 वोल्ट का आउटपुट लेके किन्हीं 2 टर्मिनल में टच करेंगे तो आपको क्लिकिंग का आवाज़ आएगा, देख सकते हैं। नहीं आएगा क्योंकि इसको एक्टिवेट करने के लिए 2 से ज़्यादा टर्मिनल में हमें सप्लाई देना पड़ता है। तो इसका एक ही तरीका है चेक करने का कि जहाँ पे ये फ्यूज़ लगे हुए होते हैं आपको उनको इस उसके जगह पे लगाना है। तो जैसे आप देख सकते हैं फॉग लैंप वाला है, मैंने इसे फॉग लैंप वाले जगह पे लगा दिया। आपको यहाँ पे उंगली रखनी है और फॉग लैंप को चालू करना है, और यहाँ से आपको क्लिकिंग की साउंड सुननी है। और जैसे आप यहाँ उंगली रखेंगे तो आप सेंस भी करेंगे कि यहाँ पे स्विच वर्क कर रहा है, क्योंकि आपको वाइब्रेशन आपको हल्का सा पता चलेगा। तो आपको इसको इसी तरह चेक करना है, ना ही आपको बैटरी से चेक करना है। बैटरी से आपको कभी चेक नहीं करना। कोई मैकेनिक बोलता है कि इसको बैटरी से चेक करना है तो कभी नहीं करना, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगा। और ये वाला भी देख सकते हैं वाइपर वाला है, आप इसको वाइपर वाली जगह पे लगा दीजिए, उंगली रखिए, वाइपर चालू करिए, आपको यहाँ से क्लिकिंग की साउंड आएगी। आपको अगर नहीं आ रही है साउंड तो ये आपका ख़राब हो गया, आप इसको रिप्लेस करिए, या फिर नए वाले से आप वहाँ पे लगा के उसके ऊपर भी उंगली लगा के देखिए कि आपका ये ख़राब है या फिर आपका जो सर्किट है वहाँ से कुछ प्रॉब्लम आ रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये रिले टेस्टिंग वीडियो के पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 को देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से जाके उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए, थैंक यू वंस अगेन फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद, जय भारत।